अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम देसी मुर्गे की यखनी बनाने जा रहे हैं। देसी मुर्गे की यखनी बनाने के लिए ज़्यादा गरम मसाले की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि गरम मसाले जो होते हैं वो उन लोगों के लिए भी प्रॉब्लम कर देते हैं जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं। सिंपल सा है बिल्कुल। इसमें मैंने ये सिरका लिया है। सिरका इसलिए हम डालते हैं यखनी में कि यखनी हड्डियों में से फिर अच्छी तरह सारा जो है उनका रस निकल आता है। हल्दी है कच्ची, जिसको मैंने कूट लिया हुआ है। आधा प्याज है, 2 टमाटर, शिमला मिर्च। प्याज, टमाटर और शिमला मिर्च मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ कि इससे यखनी का जायका और थिकनेस बहुत अच्छी हो जाती है। तेज़पात है, काली मिर्च है, एक स्टिक है इसकी सिनेमन की, दालचीनी की, और ये नमक, लहसुन, मक्खन में मैं इसको बोटियों को भूनूंगी, इन सब चीज़ों को, और फिर पानी डाल के हम इसको चढ़ा देंगे। यखनी बनाते हुए आप कोशिश ये किया करें कि हल्की आंच पे बनाएं और इसको ढक के बनाएं। ढक के बनाने से ये होता है कि यखनी जो है वो बिल्कुल उसमें सारे आपकी जो ग़िज़ाइयत है वो काफ़ी हद तक महफूज रहती है। चलें अब हम इनको बनाने जाते हैं। चलें अब हम चलते हैं। सबसे पहले हमने मक्खन डाल दिया, साथ ही उसके अंदर अब हम ये हल्दी डाल देंगे। मक्खन में जैसे ही आप हल्दी को पकाएंगे बड़ी अच्छी खुशबू आएगी। उसके बाद ये तमाम वो हल्दी में जब आप बनाते हैं और मक्खन और हल्दी में तो उसकी बड़ी अच्छी खुशबू आती है। ये सिरका और ये तमाम चीज़ें, टमाटर, शिमला मिर्च, ये सब हम इसमें अब डाल देंगे। डाल के इसको थोड़ी देर के लिए, जैसे इसमें आपको खुशबू आने लगे आप इसमें पानी ऐड कर दें। पानी ऐड करने के बाद आप इसको ढक दें और ढक कर इसको हल्की आग पे पकने के लिए रख दें। चलें ये देखें, ये यखनी हमारी बिल्कुल रेडी है। बोटियाँ बिल्कुल गल चुकी हुई हैं इसके अंदर, और मैंने इसको इस तरह से छान लिया हुआ। यखनी आप डालकर इस स्ट्रेनर से, छलनी से इसको अच्छी तरह छान लें। ये चीज़ें तो वैसे भी ज़ाया कर देने वाली होती हैं, किसी काम की नहीं रहती। सिर्फ यखनी और बोटियाँ जो होती हैं वो इसमें काम की होती हैं। इसका जायका बहुत ही शानदार है और ये सर्दियों में बहुत फ़ायदा देती है। बोटियाँ बिल्कुल इसकी गल चुकी हुई हैं। ज़ुकाम में, फ्लू वगैरह में आप ये यखनी ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अब इसको मैं प्याले में निकालती हूँ। ये देखें, ये यखनी बिल्कुल रेडी है। गर्मा गर्म यखनी बच्चों को आप ज़रूर दिया करें सर्दियों में। हफ्ते में एक दो दफ़ा तो यखनी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। जिस्म को गर्म भी रखता है, और वैसे भी कोविड के दिनों में यखनी का इस्तेमाल बेइंतहा ज़रूरी है। ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।